अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको गत्ते का ट्रक बनाने का बहुत ही इजी तरीका बताऊंगा। ये तरीका बहुत ही इजी है, तो दोस्तों चलिए हम इसको बनाते हैं। पहले हमने ऐसे 4 कार्डबोर्ड के पीसेस लेने हैं। हमने इनको ऐसे चिपका देना है, ऐसे। अब हम इनको ऐसे चिपका देते हैं। दोस्तों देखिए, हमने इसको चिपका लिया है। अब इसका छत लगाएंगे यहाँ पे, ऐसे इसका छत लगा देंगे हम। दोस्तों देखिए, आप ये देखिए, अब इसकी ये एक साइड कवर कर लेंगे, चिपका देंगे यहाँ पे। हमने इसको कवर कर लिया है, ये देखें। अब इसका आगे वाला हिस्सा बनाते हैं। अब हम इसका ये ऊपर वाला हिस्सा बनाएंगे, यहाँ पे इसको खड़ा करें। ये देखें, ये ऐसा बनेगा। हमने इसका मुंह कितना शानदार बनाया है, ये देखें, ये देखें कितना शानदार है ये। अब हम इसको यहाँ पे चिपका देंगे, यहाँ पे। दोस्तों अब हम इसके टायर लगाएंगे यहाँ पे, ऐसे। अब हम इसके सारे टायर लगाएंगे, ये देखें। हम इनको यहाँ पे चिपका देंगे सबको, ये देखें। दोस्तों देखिए, हमने इसके टायर लगा लिए हैं, ये देखिए, ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।